अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, ठीक हैं? अच्छा, आप एक छोटी सी रील देख रहे हैं। ये जो बकरी बैठी है ना, सफ़ेद मुंह वाली, ये मेरी सफ़ेद वाली बकरी की बेटी है। ये पैदा हुई थी और बेचारे की किस्मत ऐसे कि इसकी माँ मर गई थी। अब ये इससे बड़ी बहन है। अब मेरे पास सिर्फ दो बहनें हैं, एक सफ़ेद मुंह वाली और साथ ये सिल्वर। ये दोनों सफ़ेद मुंह वाली की बेटियां, एक तो बिल्कुल माँ की तरह सेम, कोई फ़र्क नहीं है। दूसरा सिल्वर में पैदा हो गई और उससे बड़ी मुख्तलिफ है। इसकी वजह यह है, जो मेरा सिल्वर कलर का ब्रीडर था, ये अपने ब्रीडर पे गई है, बिल्कुल अपने बाप की फ़ोटो कापी है। और वो एक ब्लैक मैंने ब्रीडर छोड़ा था, ये उस पे गई है। तो उसकी माँ की नस्ल सफ़ेद मुंह वाली की और इसी के बाप की ब्रीडर की नस्ल एक थी, तो ये इसी पे आई है।